अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल टेस्टी फूड विद जबीन यूट्यूब चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार ब्रेकफास्ट। तो ब्रेकफास्ट में हम बना रहे हैं बेसन स्नैक, यानी कि आप जो है हल्की फुल्की भूख में जो है ये हर वक्त यूज़ कर सकते हैं, चाहे डिनर में हो, लंच में हो या फिर नाश्ते में हो। ये हल्का फुल्का स्नैक्स है और नाज़रीन बहुत मज़ेदार बनता है। तो आइए नाज़रीन देखते हैं कि हमारे इंग्रेडिएंट्स क्या है। 1 कप भर के मैंने लिया है बेसन, हाफ कप मैंने लिया है दही, 2 टेबल स्पून चॉप्ड मैंने लिए है टमाटर, 2 टेबल स्पून चॉप्ड मैंने लिए है गाजर, 2 टेबल स्पून चॉप्ड मैंने लिए है प्याज, चॉप्ड मैंने लिए है कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च 2 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून भर के मैंने लिया है हरा धनिया, 1 अदद मैंने लिए है हरी मिर्च, हाफ टी स्पून मैंने लिया है ज़ीरा, नमक जायके के अकॉर्डिंग लेंगे, हाफ टी स्पून मैंने लिया है गरम मसाला, 1/4 टीस्पून मैंने लिया है हल्दी, 1 टीस्पून मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने लिया है काली मिर्च का पाउडर और 1 लेमन जाएगा, 2 टेबल स्पून मैंने लिया है चावल का आटा और 2 टेबल स्पून हम लेंगे ऑयल। तो आइए नाज़रीन देखते हैं कि हम मज़ेदार बेसन स्नैक बनाते कैसे हैं। सबसे पहले व्यूअर्स हमने लिया है मिक्सिंग बॉल। हम जो है अभी बेसन ऐड कर देंगे, दही ऐड कर देंगे, चावल का आटा ऐड कर देंगे, प्याज, टमाटर, गाजर, हरा धनिया, शिमला मिर्च और ग्रीन चिली। इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे, सारा पानी इकट्ठा ऐड नहीं करेंगे, अपनी कंसिस्टेंसी को देखेंगे, मिक्स कर देंगे अच्छी तरह। थोड़ा और पानी ऐड करेंगे, इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और एक स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। देखिए व्यूअर्स, हमारा बैटर अच्छे से रेडी हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ड्राई जो मसाले हैं सारे ऐड करेंगे। हमने ऐड किया है रेड चिली पाउडर, ब्लैक पेपर और गरम मसाला, ज़ीरा, नमक। अब जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर से। अब हम इसमें लेमन जूस भी ऐड करेंगे, 1 लेमन जूस ऐड करेंगे, दूसरा पीस भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप बच्चों के लिए व्यूअर्स बना रहे हैं तो आप जो है मिर्चें जो हैं, जितनी भी स्पाइसेस हैं उसको कम कर सकते हैं या फिर जो है ना स्किप कर सकते हैं। और वेजिटेबल्स भी जितने हैं आप अपने मर्ज़ी के मुताबिक ले सकते हैं। आपके पास अगर ये सारे अवेलेबल ना हो तो आप अपने पसंद की कोई और भी ले सकते हैं। ये बहुत ज़बरदस्त बनता है, बहुत मज़े का बनता है। हमारा बैटर रेडी हो गया है व्यूअर्स। अब हम चलते हैं कुकिंग की तरफ। चूल्हा हमने जला लिया व्यूअर्स। अब हम जो है थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे। ऑयल हमने लगा लिया है, बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगाना, थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। ऑयल हमने लगा लिया है। अब इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। ये व्यूअर्स, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम अपना बैटर ऐड करेंगे, अच्छे से फैला देंगे। अब हम जो है एक साइड 2 से 3 मिनट के लिए एक साइड पकाएंगे और फिर जो है टर्न करेंगे। 2 से 3 मिनट व्यूअर्स हो गए हैं। अब हम टर्न कर देंगे। कितना ज़बरदस्त कलर आया है। अब इसका जो है थोड़ा सा ऊपर से भी ऑयल स्प्रेड कर देंगे, लाइट सा, बहुत ज़्यादा नहीं। अब हम 1 से 2 मिनट के लिए इस साइड पे पकाएंगे।
अब हम इसका भी साइड टर्न कर देंगे। यहाँ पे भी थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड करेंगे, बहुत कम लाइट सा। व्यूअर्स, ये बहुत हेल्दी स्नैक्स हैं, ब्रेकफास्ट में भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी टाइम आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं। ये बहुत आसानी से बनता है और बहुत मज़ेदार बनता है। जैसे कि बारिश का मौसम हो, पकौड़ों की जगह इसको भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर कोई भी टाइम हो। अब हमारा जो स्नैक्स हैं, बेसन स्नैक, ये अच्छे से सिक गए हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे अच्छे से। अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। कितना ज़बरदस्त कलर आया हुआ है। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, फिर से अच्छी तरह फैला लेंगे। अपना बैटर ऐड कर देंगे। इसको भी अच्छी तरीके से फैला लेंगे। व्यूअर्स, हमारी जो फ्लेम है वो बिल्कुल लो पे है। इसको भी फैला दिया है। अब व्यूअर्स, इसी तरीके से सेम प्रोसेस से हम सारे बना के रेडी करके आपको दिखाएंगे फाइनल लुक। देखिए व्यूअर्स, हमारे मज़ेदार बेसन स्नैक बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त कलर आया हुआ है, अच्छे लग रहे हैं और जायके में भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार होते हैं। आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक दें। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें, अपने घर वालों के साथ खुशी खुशी रहिए, खुशी खुशी खाइए और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। साथ में जो बेल आइकन है इसको प्रेस करना ज़रूरी है, ये बिल्कुल फ्री है, ताकि मेरे हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी भी मेरे पसंद आई होगी। मैं फिर से हाजिर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।